भाई कई मेरे भैया का सवाल है कि जब हम पूरी गाड़ी की वैल्यू अपने की लगी हुई है तो इंजन प्रोटेक्शन अलग से लेना क्यों चाहिए। ईव जुगर भाई मेरी गाड़ी चल रही है, ठीक है, और शामी पानी भर रहा है, ठीक है, और मैंने अपनी गाड़ी पानी में बांट दी। अब वो पानी में बांटने के बाद भाई मेरी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई, ठीक है। मेरा काम क्या है, उस गाड़ी ने कितना कितना साइड में लगा दूं और कंपनी में फोन कर दूं, RSA में वहां तक टीम आवेगी। स्टार्ट करने की कोशिश करनी है एक बार, एक से ज्यादा आपने कोई स्लिप नहीं देनी है, ठीक है। वहां से RSA की टीम आओगी, गाड़ी ने लेकर जाओगी। इंजन में जितना भी काम होगा, चाहे वो 10,000 का हो, चाहे वो 10 लाख रुपए का हो, पूरा का पूरा कंपनी करके देगी आपने। चाहे वो नए पार्ट डाले, चाहे इंजन रिप्लेस करें।